बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाउ लेट्स हैव टू गो टू द मॉडर्न क्रिप्टोग्राफी। व्हाट वी स्टडीड इन द प्रीवियस टू क्लासेस, द प्रीवियस वीक एंड द प्रीवियस हाफ ऑफ द लेक्चर, दैट वाज रिलेटेड टू द classical cryptography. So we discussed that the classical cryptography is the cryptography in which the cryptography mechanism was used without intervention of the computer. But when the computer came into birth, so the processing power has been increased and the memory has been increased and the requirements have been increased. Along with that, a new cyber attacks were evolved which was not possible then to deal with the classical cryptography as compared to the modern computation systems. In today's this lecture we are discussing then the modern cryptography and the approaches and the trends towards the modern cryptography. So we are dividing it into three major categories. These are the ek mark kar zara udhar mere office se le aao. These are the symmetric key cryptography, the asymmetric key cryptography, and the hash functions. So what is happening with the symmetric key cryptography? Means symmetry. What you mean by symmetry? Same key. When we use a word symmetry in the graphics or in mathematics, what it means? What a symmetry means? Resemblance. Or equality or the similarity. So in the symmetric key cryptography, the sending party and the receiving party have the similar rights and powers over the cryptography. Means a sender who has originated a text message and a receiver who is receiving the text message are equal in power. They are equal in power. Or they are equal in the ownership of the communication. They are equal in ownership of the communication. And when we treat it with the cryptography or symmetric key cryptography, what it means that the same key is used both for the encryption and the decryption. So while communicating between the sending and the receiving parties, they will share a common key and then they will send start the communication. So who has originated the key? Who is the owner of the key? The man who knows it. Everyone is the owner. You cannot define from the password the ownership of the cryptography or the ownership of an encrypted text. Why? Both the parties have the key. The sender has the key. And so if one of the parties doesn't have the key, he will not be able to communicate and he will not be able to read the document. Clear? So exact key will be provided to the receiving body.
अभी तक जितने एग्जाम्पल हमने किए दे आर ऑल बिलोंगिंग टू द सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी. वाई? बिकॉज इफ यू आर नॉट शेयरिंग द पासवर्ड विद द रिसीविंग पार्टी, तो उसने इनक्रिप्टेड टेक्स्ट का अचार डालना है, सब टेक्स्ट का अचार डालना है, क्या करना है उसका? जाहिर है उसको समझ के उसके ऊपर परफॉर्म करना है ना. बट इफ ही इज अनेबल टू रीड इट, और आप कहें कि मैंने कम्युनिकेशन कर दिया आपको. सिमिलरली इफ आई पासवर्ड प्रोटेक्टेड एन एमएसवर्ड डॉक्यूमेंट एंड आई शेयर विद यू, तो आप मुझे क्या कहेंगे कि क्यों शेयर किया है? तो मैं कहूँ कि आप इसको पढ़ लें, तब कहेंगे सर फिर पासवर्ड बताने के पासवर्ड बता दिया तो फिर तो आप मेरे इक्वल राइट्स आपके हो जाएंगे. तो आपने क्या कहना सर जी, बस फिर रख लें अपने पास, हमें क्या ज़रूरत है इसकी? समझ आए? सो द पार्टीज आर इक्वल इन द क्रिप्टोग्राफी. So the same key is used from the plain text to the cipher text and the reconversion from the cipher text to the plain text. मतलब अगर आपने plain text को cipher text में convert किया तो वही key use होगी decryption के लिए भी. For the encryption and decryption the same key is used. In the asymmetric key cryptography the parties are not equal. The parties are not equal. So in the asymmetric key cryptography or public key cryptography, encryption is done with one key, but the decryption is not possible with that key. So the decryption requires some other key that is called the decryption key. So looking to the communication, the plain text to the cipher text one key is used. And to reconvert the cipher text back to the plain text, another key is used. Now in this case, the parties are not equal. The parties are not equal because the owner is the main who knows both parts of the key. Means the red key and the blue key. The red key is used for the encryption. And the blue key is used for the decryption. So, agar main aapko sirf do blue key for the time being, so you can only decrypt it, but you cannot encrypt with this. Kar sakte hain, wo alag baat hai, baad mein hum discuss karenge. But for the time being, the parties are not equal. Ye aajkal ke daur mein aap log ne bahut suna hoga ransomware. ये क्या है, नाम सुना है या पहली बार सुना है? हाँ, उसमें क्या वो आपसे कहते हैं? नहीं नहीं, वो अलग चीज़ है. रैनसमवेयर जो है उसमें आपको एक मैसेज आता है कि आप आपके कंप्यूटर पर साइबर अटैक किया जाता है और जितना भी इम्पोर्टेंट डेटा है उसको इनक्रिप्ट करते हैं और आपको फिर एक थ्रेट भी देते हैं कि अगर आपने 3 दिन में हमें इतने पैसे पे ना किए तो हम आपके प्राइवेट की को फॉर एवर एंड एवर डिस्ट्रॉय कर देंगे. बात समझ आ गई कि सुना ही नहीं है तो अब क्या मैं आपको किस्सा सुनाऊं? ज़रा खबरें अखबारें पढ़ें. मोबाइल में आप देखें ना, मैं देखें मेरे मोबाइल है ठीक है, इसमें अगर आप देखें ना तो बिल्ट इन एप्स हैं, सिर्फ उस पर्पस के लिए इस्तेमाल ना करें ना. ये आप देखें ना, ये गूगल है ठीक है, इसके ऊपर जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ के चैनल्स हैं सारे मैंने इसके ऊपर सब्सक्राइब किए हुए हैं. तो मतलब जो भी इम्पोर्टेंट अकीवेंट होते हैं जिसमें मैं इंटरेस्टेड हूँ तो वो जो है उसका मैसेज फ़ौरन मुझे आ जाता है. इसके अलावा आप ये देख लें दूसरा न्यूज़, गूगल न्यूज़, इसके ऊपर आप सब्सक्रिप्शन कर सकते हो तो जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है तो वो आपको मिलती रहेंगी आराम से. तो मतलब जो इवन उसमें मतलब खासकर जो कंप्यूटर साइंस है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, कम से कम वो पेजेस जो है आप लाइक करें तो जो भी नई चीज़ आएगी आपको मिलती रहेगी. किसको क्या? अच्छा, नाउ द थर्ड वन इज द हैश फंक्शन
or one-way cryptography, or it is also called a non-key cryptography. In this type of cryptography, no password is used. And it is one way. What it means? That if you convert a plain text to the cipher text, then it is not possible to reproduce the plain text from the cipher text. Sahi? Koi question hai? गुंगो बहरों को ही क्लास ले रहा हूँ, ठीक है? किसी ने क्या क्वेश्चन? वही है कि वो हवा लगा रही है, वही वाला है। नहीं। सर जिस तरह अभी हमने किया KG को टू थ्री तो S D में चेंज हुआ था। It is a very special type of cryptography. इसमें मतलब applications और uses जो है इसके बहुत ज्यादा है, ठीक है ना? अक्सर जो है आप माइक्रोसॉफ्ट का मतलब कोई प्रोडक्ट डाउनलोड करते हो, लिनक्स का कोई प्रोडक्ट आप डाउनलोड करते हो, ठीक है ना? तो डाउनलोडिंग में एरर आता है कि नहीं आता? तो वो आप जब उसको फिर अनजिप करते हो तो वो फिर नहीं होता, आप ये कहते हैं एरर है ना डाउनलोडिंग, समझ आ गई? अब इस चीज़ को हम वेरीफाई कैसे करेंगे कि विदाउट एरर आपकी डाउनलोडिंग हुई है? या कभी कभार ये होता है कि माइक्रोसॉफ्ट ने जो है अपने सर्वर के ऊपर जो सॉफ्टवेयर रखा है, ठीक है ना, उसके साथ वो एक जो है एक नंबर भी वो दे देते हैं, सीरियल नंबर तो नहीं हुआ तो खैर उसको हम हैश वैल्यू बोलते हैं, ठीक है ना, वो और की होती है। तो जब आप डाउनलोड करते हो फिर आप कहीं डाउनलोडिंग में इसके ऊपर कोई साइबर अटैक तो नहीं हुआ, क्यों? सर्वर के ऊपर तो वो महफूज है, बट फ्रॉम सर्वर इट गोज थ्रू द पब्लिक इंटरनेट, रास्ते में इसको किसी ने टच तो नहीं किया, सो यू आर रिप्रोड्यूसिंग। इसके अलावा एक और जो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट यूज है, डेटाबेस प्रोग्रामर है क्लास में कोई जो डेटाबेस डेवलपमेंट करते हो? कोई भी नहीं है डेटाबेस डेवलपर? अच्छा, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है? अच्छा, अब देखिए इसमें होता क्या है। मसलन देखिए, मैंने इधर एक टेक्स्ट लिख दिया पेज, ठीक, मैं इसमें इंटरेस्टेड ना नहीं हूं कि कोई इसको रीड करता है या नहीं रीड करता है। ये सेंडर के पास है, अब ये इधर रिसीवर को मिल जाती है, क्या यही पेज इसको मिला? दिस पेज एंड दिस पेज आर 100% सेम विदाउट एनी चेंज आर सम text has been altered while communication. मैं मिसाल आपके सामने रखता हूं, ठीक है ना? अदालत ने हुक्म दिया कि फला एक्स वाई जी है उसको फांसी, ठीक, जाहिर वो ऑर्डर इशू हो गया ना, अब इशू होगा वो फिर जेलर के पास जाएगा, जेलर उसके मुताबिक फिर परफॉर्म करेगा। अब ये जेलर और अदालत के बीच में तो कम्युनिकेशन है ना, किसी ने पॉलिसी के बजाय क्या क्या रिहा किया जाता है, रिहा किया तो उसे छोड़ देंगे वो ना? अब इसमें देखिए हुआ क्या, आई एम नॉट इंटरेस्टेड टू हाइड द कंटेंट, Hayya
So I'm not interested in hiding of the document, but I'm interested in maintaining the originality of the document. The document जो है original form में receive. मैं एक और मिसाल आपके सामने रखता हूँ. आप जो है alibaba.com पर लॉगिन होते हैं और उधर से आप कुछ आइटम्स को परचेस करते हैं. आपने से फॉर एग्जांपल स्वेटर खरीद लिया, एक मोबाइल स्पेसिफिक ब्रांड का आपने खरीद लिया, ठीक. अलीबाबा एंड को आपको वो चीज़ें प्रोवाइड कर देते हैं. जब आपको वो मिलती है, आप कहें कि मैंने तो ये मोबाइल ब्रांड नहीं कहा, मैंने तो ये मोबाइल कहा. बात समझ आ गई? अब ये है कि इस इशू को रिजॉल्व कौन करेगा, कि आपने गलत बात की या अलीबाबा ने गलत बात की. बात समझ आ गई कि नहीं? अब इस सूरत में हम फिर एक काम करते हैं, वो ये कि यहां से जो सेंडर साइड के ऊपर एक फॉर्म है, ठीक, इसके ऊपर ये अप्लाई कर देते हैं हैश फॉर्म. ठीक, समझाने की कोशिश कर रहा हूं इन सिंपल वर्ड्स. व्हेन वी अप्लाई दिस हैश फंक्शन, इट प्रोड्यूस अ यूनिक नंबर फॉर दिस डॉक्यूमेंट. What you mean by a unique number? Barcode? Barcode? No. Unique means that this number is only possible for this document at the sender side. Primary key name. Nahi, wo alag cheez hai. Theek hai. Ye jo unique number hai, it has been produced by the hash function from this document. Primary key आप कोई भी दे सकते हो ना. ये number जो है it has been produced from this document. ठीक. अब अगर इस document में मैंने for example यहाँ पर one है in एक mobile, इसको किसी ने two कर दिया, तो कोई इतना बड़ा change तो नहीं है ना. हाँ, but when again you will apply this hash function, you will get a different number for this document. Clear? Now what is happening in communication, that when you are submitting this form to Alibaba, this unique number or hash value is also sent to Alibaba. Clear? So when Alibaba is receiving this hash value and this form at the receiving point, once again he apply the hash form. अब देखें ना, इधर hash value आ गई है, ठीक है ना. डॉक्यूमेंट भी आ गया है रिसीवर साइड पर. ही अगेन अप्लाई द हैश फंक्शन. उसने क्या किया, इसके ऊपर फिर अप्लाई किया. कम्युनिकेशन हुई ना, फॉर्म इसके पास आ गया. तो अगर फॉर्म में कोई चेंज नहीं हुआ तो ये जो हैश वैल्यू होगी जो दोबारा प्रोड्यूस होगी, तो ये और ये दोनों सेम होंगी कि नहीं? हाँ, क्यों सेम होंगी? बिकॉज फॉर द सेम डॉक्यूमेंट द फंक्शन इज अप्लाइड. एक बार अप्लाई करें, 100 बार अप्लाई कर, यू विल गेट द सेम. लेकिन अगर ये है वैल्यू और ये चेंज हो तो फिर डॉक्यूमेंट में अल्टरेशन हुआ है. द डॉक्यूमेंट हैज बीन अल्टर्ड. द डॉक्यूमेंट हैज बीन अल्टर्ड. तो अब अगर अल्टरेशन हुई है, सो दिस रिसीवर विल डिस्कार्ड दिस रिक्वेस्ट ड्यू टू द रीजन
that the document has not been received with the original shape. नहीं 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 वो अलग चीज़ है, उसका इससे ताल्लुक नहीं है. वो सीरियल नंबर तो कंप्यूटर जनरेटेड नंबर होता है, ठीक है, और वो जो है इस पर्पस के लिए इशू करते हैं कि आपका और इसका डुप्लीकेशन ना हो. अब देखें ना, ये डॉक्यूमेंट है, मैं कहता हूँ कि इस डॉक्यूमेंट की ओरिजिनलिटी को मैं चेक करूँ. क्या मैं चेक करूँ? ओरिजिनलिटी ऑफ दिस डॉक्यूमेंट. तो इसके लिए मैंने हैश फंक्शन को अप्लाई किया, हैश वैल्यू मैंने गेट कर दी. अब इधर जो है ये दोबारा हैश वैल्यू अप्लाई करके हैश वैल्यू को प्रोड्यूस करेगा, एंड बोथ आर कंपेयर, बोथ आर इफ सेम नो अल्टरेशन, इफ डिफरेंट अल्टरेशन इज टेकन प्लेस. ये अक्सर मैं स्टूडेंट्स को बताता रहता हूँ कि हम ये तो कुरान में पढ़ते हैं ना, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, इन्ना नहनो नज़्ज़लन ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून. इसका क्या मतलब है? अच्छा, ये तो हमारा ईमान है ना. अब आपके सामने पुख्ता को होती सुर काफिर दता नास्ती, ठीक, अब वो दाजाड़ा मानम ना मात दा साबित का लिसन टू माय वर्ड, ये तो मेरा ईमान है ना. देखो आपका ईमान है ना, अब अगर आपके सामने एक नॉन मुस्लिम कड़ा बैठा हो अल्लाह सवा काला पखवा बलो उस बल्दे, तुम कैसे कह सकते हैं कि 1400 साल पहले आपका कोई वो है सो कि 1400 साल पहले यही कुरान था? देखा वो जो इल्मुल कलाम और उस पर चले जाते हैं. खुदा ना खास्ता मैं आपका दिमाग ख़राब नहीं करना चाहता, इट इज़ अ सेपरेट नॉलेज, लेकिन मैं इसको नॉर्मली इनक्रिप्टोग्राफी में इस टॉपिक को ज़रूर डिस्कस किया करता हूँ ताकि आपको एक फैक्ट पता चले कि अल्लाह अपने कुरान की हिफाजत करता है और हम पे भी साबित है और काफिर और नॉन मुस्लिम के ऊपर भी साबित है. वो तो आप मुझे कन्विंस करने की ज़रूरत नहीं है, वो मेरा ईमान है, ठीक है ना. लेकिन अगर आपके साथ कोई अदर रिलीजन का बंदा बैठा हो और वो आपके इस दलील को मानता ही नहीं है, बात समझ आ रही कि नहीं? अब आप देखिए ना इसका फिर अगर आप द हिस्ट्री ऑफ कुरान एंड द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कुरान को आप पढ़ लें तो हुआ ये कि हुजूर सरवर कायनात वसल्लम के दौर में जब कुरान नाजिल हो तो 23 ईयर्स, कुछ मक्का में नाजिल हुई, कुछ मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई, कुछ जो है सफ़र के दौरान नाजिल हुई, मुख्तलिफ सूरतों में वो हालतों में वो नाजिल हुई कुरान, ठीक है, तो मुख्तलिफ हुफाज और मुख्तलिफ राइटर्स को रखा गया कि आप इस कुरान को लिखते जाएं और हाफिजों को भी कहते गए कि आप इसको याद करते रहें, यानी कुरान को लर्न बाय हार्ट, ठीक. इसके अलावा जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया से रुख्सत हुई तो उसका एक मसहफ एक बीवी के पास अमानत के तौर पर पड़ा हुआ था, ठीक. जब मुसैलमा कज़ाब के साथ जंग हो गई, इस तरह एक और जंग हो गई हज़रत उमर अबू बकर सिद्दीक रतनानहो के दौर में, तो हज़रत फारूक आज़म रतनानहो और कुछ और सहाबी चले गए और उन्होंने खलीफ़े वक्त यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रतनानहो को दरख्वास्त दी कि बड़े हफाज इस जंग में शहीद हो गए और अगर ये हालत रही तो ऐसा ना हो कि खुदा ना खास्ता कुरान का कोई हिस्सा ज़ाया ना हो जाए. जंग यमा तो मुख्तार यमामा इस तरह के नाम है उसके ना, ठीक है ना इसके. अच्छा, अब उन्होंने ये नहीं फरमाया कि कोई बात नहीं हुआ, एक मसला पड़ा हुआ है एक उम्मुल मोमिनीन के पास, उनसे ले लेंगे, उसने ये नहीं कहा, बल्कि उसने एक प्रोसीजर डेवलप कर दिया कि ठीक है लेट्स ऑर्गेनाइज कुरान.
अब उन सहाबे कराम के नाम में भूल गया कि किन की सरबराही में वो बनाया गया, क्योंकि बहुत पहले मैंने ये पढ़ा है। और इसके लिए ये प्रोसीजर निकाला गया कि जो आयात नाजिल हुई उनको आप फिर से इकट्ठा करो, ठीक है, और कोई भी आयत जब कोई हाफिज आपके सामने पढ़े तो उसे कह दो कि इसके ऊपर दो गवाह भी साथ में ले आओ कि वो आयत अथेंटिक है कि नहीं। ये उसूल ये है इस्लाम का ना कि आप कोई बात करें तो आपने साथ दो गवाह जो है वो आपने प्रोड्यूस करने होंगे। तो वो उनको इकट्ठा किया गया पूरे कुरान को, फिर उसमें कुछ आयात ऐसी थी कि सारे पढ़ते थे कुरान में, लेकिन इस उसूल के मुताबिक उसके ऊपर गवाह एक था। तो वो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लकद जाकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम फइन तवल्लो फकुल हस्बियल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। ये आयत थी, इसके ऊपर गवाह एक था। तो जो गवाह तो सके कि नहीं, कानून तो यह है कि दूसरा गवाह है, कहते दूसरा गवाह तो नहीं है, सिर्फ मैं ही हूँ। तो फिर वो सबूत के तौर पर वो सहाबी पेश करता है कि एक बार एक यहूदी के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक किसी चीज़ पर तनाज़ा हुआ, तो यहूदी ने कहा कि ये चीज़ मेरी है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मेरी है। तो ये सहाबी खड़े हो गए कि मैं गवाही देता हूँ कि ये यहूदी के नहीं है, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। तो जब ये हुआ तो फिर मतलब सहाबी से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुमने कैसे ये कहा कि मेरी है, आपको तो पता भी नहीं कि ये मेरी है। उसने कहा कि आपके कहने पर हम जन्नत और दोज़ख़ और अंधे को खुदा को मानते हैं, तो ये तो एक मामूली सी चीज़ है जो हमारे सामने पड़ी है, इसको हम कैसे कहेंगे कि आप खुदा नखास्त इस पर झूठ बोल रहे हो। तो मतलब इससे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े खुश हुए, उन्होंने कहा कि आपकी गवाही दो गवाहों के बराबर होगी। तो वो हदीस सबूत के तौर पर उसके काफ़ी सारे फिर मौजूद है कि यह हदीस वाकई इस तरह कही गई है, तो उसको माना गया। अब जब ये कंपाइल हुआ, नो इट हैज़ बीन कंपेयर्ड विद दैट मज़हब दैट वाज इन हैंड्स ऑफ वन ऑफ द उम्मुल मोमिनीन, नाम मैं भूल गया हूँ माजरत के साथ, ठीक है। सो इट वाज हू बहू सिमिलर टू दैट। अब उम्मत के सहाबा का इजमा हुआ एक बार, ठीक। अब टाइम गुजर गया, हज़रत बकर से तरह का दौर गया, फिर हज़रत फारूक तरह का दौर गया, फिर हज़रत उस्मान अली तरह के दौर में फिर कुछ सहाबा ने कहा कि बड़ा अरसा गुजर गया है, ठीक है, और खिलाफत भी बहुत फैल गया है, और कुरान को हमने प्रिंटेड फॉर्म में यानी रिटन फॉर्म में हम इकट्ठा करें ताकि लोगों को प्रोवाइड करें। तो उन्होंने कहा कि इसके लिए तो फिर हमें इसको इकट्ठा करना पड़ेगा सबूत। उन्होंने ये नहीं कहा कि वो दो हैं उनको करें। दोबारा से फिर वही प्रोसीजर अडॉप्ट किया गया, वही दो दो गवाह हर आयत के ऊपर, और उसको इकट्ठा किया गया, ठीक। जब इकट्ठा किया गया फिर उसको कंपेयर किया गया विद द फर्स्ट एंड देन विद द सेकंड। बात समझ आ गई। अब ये तीनों बिल्कुल सिमिलर, सबूत आ गया कि बिल्कुल कोई चेंज इसमें नहीं आया। नो द नेक्स्ट द आर्डर वॉज इशूड टू मेक 7 कापीज ऑफ दिस मसहफ, क्योंकि 5 सूबे थे उस जमाने में, मतलब जो खिलाफत उस्मान रज़ी तरान होती कि इसके 5-7 मसहफ बनाओ, एक एक हर सूबे को भेज दो 5 सूबों में, और हुक्म दिया गया कि इसे री राइट करो और लोगों में तकसीम कर दो कुरान, यानी खुशनवीसों को इस्तेमाल करते उस निकाय को। 2 मसहफ जो है मदीना मुनव्वरा में रखे गए, ठीक। अच्छा, अब ये बात तो यहाँ तक हो गई। अब 1400 साल गुजर गए, ठीक है, उसमें से एक मसहफ सिर्फ हमारे सामने अवेलेबल है, बाकी मजहब हवादिसी ज़माना कह दें या कुछ कह दें वो हमारे सामने नहीं। अब 1400 साल बाद एक काफिर आपसे कहता है कि वो कैसे आप कहते हैं, बात समझ आ गई कि नहीं। अब वो कुरान कौन सा है, तो इसके साथ एक
जो इंसिडेंट हम बोले या वाक्य हम बोले इसके साथ कि जब हजरत उस्मान गनी तरान हो के घर का मुहासरा किया गया, पूरी आपने हिस्ट्री पढ़ी है, ठीक है। तो कुछ लोग हजरत उस्मान गनी तरान हो के घर में घुस गए, ठीक है, और उन्होंने हजरत उस्मान गनी तरान को शहीद करने की कोशिश की। हाँ, और जब आपके सर पर वो हथौड़ा मारा गया तो आपका खून मुबारक उस मसहफ के ऊपर गिर गया। ये आप लोगों ने पढ़ा है या नहीं पढ़ा? वो मसहफ जो है अब भी तुर्की के अजायब घर में मौजूद है, ठीक, उस खून के निशानों के साथ। अब हम ये सबूत देते हैं कि 1400 साल पहले जो कुरान था आओ राजद आगस होदा मैदान, क्यों कि उसके ऊपर सहाबी का खून मुबारक एज अ स्टैम्प पड़ा हुआ और अभी तक वो है और 1400 साल से वही है। बात समझ आ गई? सो इट हैज नेवर बीन चैलेंज्ड बिकॉज ऑफ दिस, because there is a regularity, there is a continuity and a lot of other things. मैं जो है मतलब उन discussions में नहीं जाना चाहता कि debate लंबी हो जाए, लेकिन मकसद क्या है? The modern research has also been applied on it. वो ये कि कुरान के जो हरूफ हैं, बिस्मिल्लाह के जो हरूफ हैं वो 19 हैं, कुरान के जो हरूफ हैं, ठीक है, इसके ऊपर काफ़ी बड़ी डिस्कशन अवेलेबल है सिंपल अल्फाज में, वो 19 के ऊपर डिविजिबल है, दो आर डिविजिबल बाय 19। ये चैलेंज किया गया कई बार कि हम कुरान की तरह से कुरान बना सकते हैं, और उस जमाने में जो अरब के शायर थे उन्होंने कहा कि ये क्या है, ये तो एक काहिन और एक शायर उनकी किताब है और शेर व शायरी है। तो कुरान ने उनको कहा आओ राजद आगज होता मैदान बनाओ एक हदीस, एक आयत बनाओ, ठीक है ना, पहले सूरत का पहले एक आयत हो गया, ठीक है, तो ना बना सके और 1400 साल बाद फिर भी ना बना सके, उसमें ये फैक्ट थी, क्योंकि उसकी जो कैलकुलेशन है मॉडर्न रिसर्च ये कहती है अगर आप इससे एक हरफ को निकालो या एक हरफ को ऐड करो एक आयत में अगर लर्ज होगा तो वो 92% डिविजिबल नहीं होगा। बात समझ आ रही थी? सो दिस नरेट्स द ओरिजिनलिटी ऑफ द होली कुरान। मैं नॉर्मली इस हैश फंक्शन में मैं इसलिए इसको करता हूँ कि ये जो 19 बिस्मिल्लाह का है, ठीक है ना, इट कवर्स अप द ओरिजिनलिटी ऑफ द होली कुरान मैथमेटिकली। और ये मेरी रिसर्च नहीं है, ये यूरोप की भी रिसर्च है और इस्लामिक रिसर्च भी, आप इस्लामिक बुक्स में आप देख सकते हो कि वो कैसे हैं। अच्छा, ये आप देख रहे, ये बातें मैंने कर ली आपके सामने। सेम की इज यूज फॉर इनक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन, ये पर डिफरेंट अल्गोरिदम्स हैं, ठीक है, इसके ऊपर फिर हम। अच्छा, इन द पब्लिक की क्रिप्टोग्राफी डिफरेंट कीज आर यूज, डिफरेंट कीज आर यूज, वन फॉर इनक्रिप्शन अनदर फॉर डिक्रिप्शन, but here the pair is unique, it is not possible for two person to produce the same pair of keys. ye jis tarah aksar main ye misal deta hu ki class mein aap hain, mere boot joote hain, to ye dekhe na do joote hain na, ek pair hai ye, is pure class mein challenge kar to is tarah kisi ka bhi nahi hai, same is the case with the keys. You are producing a pair of keys, one for encryption, another for decryption, and this pair is unique. What it means? If you encrypt a document with a key, the decryption is possible only with the pair of that key. बात ही नहीं समझ आ रही, किसी दूसरे की से ये डिक्रिप्शन पॉसिबल नहीं है, इट इज पॉसिबल ओनली विद द पेयर ऑफ देम। बात समझ आ गई थी? अब अगर ये पेयर यूनिक रहेगा तो कब पॉसिबल है कि इफ यू पब्लिकली अलाउ वन पार्ट, ठीक, द अदर पार्ट इज नॉट पॉसिबल टू प्रोड्यूस। देखे ना, मैं सेंडर हूँ आप रिसीवर को,
तो मैं इनक्रिप्शन एक की से करूंगा ना, आप डिक्रिप्शन दूसरे की से करोगे। अब मैंने की आपको सेंड कर दी तो आप उससे आप डिक्रिप्शन कर सकते हो, लेकिन आपने कहा कि नहीं, मैं भी सेंडर की तरह से इसका ओनर बनना चाहता हूं ताकि मैं भी इनक्रिप्शन कर सकूं। तो अब वो वन पार्ट तो मेरे पास है, एक पार्ट आपके पास है, हाँ? मैं ओनर क्यों हूं, मुझे दोनों पार्ट का पता है। Why are you are not the owner? You are the recipient because you know only one part. आपने कहा कि मैं इसका दूसरा पेयर बनाता हूं। It is not possible. It is not possible. ये सॉफ्टवेयर को हम जो की देते हैं, एक पब्लिक की में आता है। नहीं, that is the symmetric key. That is the, वो जो आप इंस्टॉल करते हो, इंस्टॉलेशन का आपसे वो की मांगता है। नहीं। That is the symmetric key. अच्छा जी, पेपर में बस आज की क्लास तक शामिल है, ठीक। ये मैं थोड़ा सा वो करूँ, ठीक है, ये कन्फ्यूजन डिफ्यूजन, चलो ये हम नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे। हाँ पेपर क्या, नहीं नहीं पर दूसरी क्लास में नहीं आता, नेक्स्ट वीक आप पेपर है ना, ठीक है। सर ये तो पहली दफा इस तरह हुआ है कि मैं ड्रम दो हिस्सों में दर्शन कर गया, ये मेरे अक्सर स्टूडेंट मुझसे ये बात